नमस्कार दोस्तों, एडवांस लर्निंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बताएंगे आपको कि किस प्रकार से जो मशीन के जो पैर हैं वो आवाज़ करते हैं। देखिए दोस्तों, इस मशीन के जो पैर हैं वो आवाज़ कर रहे हैं, तो हम उस प्ले को कम से कम कितना कम कर सकते हैं उसके ऊपर आज बताएंगे आपको। तो दोस्तों ऐसी वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अब इसके जो पैर हैं वो आवाज़ कर रहे हैं, तो हम बताते हैं आपको कि प्ले किस तरह कम होती है। तो दोस्तों डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और आपको बताते हैं किस प्रकार से। देखिए अब इसको हम पैर को सेट कर देते हैं और आपको बताएंगे कि अब प्रॉब्लम क्या कहाँ पर है इसके। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, ये जो नट है, अब देखिए इसके अंदर प्ले है, ये आवाज़ कर रहा है आपको, ये देखिएगा ये प्ले है कि नहीं। अब ये दोनों साइड की प्ले मशीन में जैसे कसते हैं उसी प्रकार से हम इसको टाइट कर देंगे। यहाँ से इसमें प्ले नहीं है, लेकिन ये इसमें ज़्यादा प्ले हो रही है। यहाँ पर इस जगह देखिएगा, ये जो नट है इसमें ज़्यादा प्ले दिख रही है। तो हम क्या करेंगे, 19 नंबर का पाना लेंगे। 19 नंबर का पाना लेके एक ऊपर लगा देंगे, एक नीचे के साइड में लगा के इसको खोल देंगे। खोलने के बाद आप देखेंगे दोस्तों, ये खुल गया है। नहीं खुलता तो आप 19 नंबर के पानी से लगा दीजिए। देखिए इसके अंदर एक बॉल दिख रही होगी आपको, बॉल इस रॉड के अंदर रहती है। आप इसके अंदर देखिए ये प्ले आप देख पा रहे हैं, बैरिंग के अंदर प्ले हो चुकी है। बैरिंग के अंदर ये बैरिंग हद तक कटा हुआ है, लेकिन हम फिर भी आपको इसकी आवाज़ गायब करके दिखाएंगे। ये जो यू आकार का क्रीट होता है, इसके लिए हम ये जो नट है इधर का, देखिए बैरिंग निकालने के लिए ये नट खोलेंगे। ये नट खोलने के बाद इसके अंदर ये वाला नट खोलेंगे। ये देखिएगा, दिखाना चाहूँगा आपको, ये वाला जो नट है, ये वाला हम खोल देंगे। ये वाला पेचकस लगाएंगे या फिर पाने से इसको खोल देंगे, 9 नंबर पाने से। अब देखिए दोस्तों, हमको सिर्फ इसकी आवाज़ गायब करनी थी, तो उस हिसाब से हम दिखाते हैं आपको। ये हमने लिया रॉड, फिर भी हमारे कई हद तक ये ठीक है, लेकिन हाँ इसके छर्रे अगर निकल गए हैं तो आपको चेंज करना ही पड़ेगा इसको, या इसके अंदर प्ले आ रही है। लेकिन हाँ हम इतने हद तक इसको कम कर देंगे। मैंने तेल दे के रखा है, कम से कम 15 साल हो गए इस पहिए को, क्योंकि हमें हमेशा क्या है कि अपनी जो भी चीज़ होती है उसको सर्विस करता रहे तो टाइम टू टाइम। अब देखिए इसके अंदर हमने ये नट लगा दिया। इस तरह अगर मान लो कभी कभी आप जैसे निकालते हैं और ये नट टाइट है हो रखा है, तो इसके अंदर चारों तरफ आप तेल दे दीजिए। इसमें तेल भर के 1 घंटे के लिए छोड़ दीजिए, तो उस टाइम क्या होगा, इसके अंदर तेल भर जाएगा। तेल आते आते इसकी चूड़ियाँ बिल्कुल फ्री हो जाएंगी। अब जैसे मान लो इस तरह अटक जाता है, तो आपको क्या करना है, 19 नंबर पानी से इसको यहाँ पर इसको लगाना है और इसको यहाँ पर रख कर जोर से इस तरह करेंगे। बड़े पानी से, बड़े पेचकस होना चाहिए, उससे ये खुल जाएगा। तो दोस्तों हमारा अब ये खुल चुका है, तो हमारी इसको प्ले जो है ये वाली इसको कम करनी, तो हम यहाँ से स्क्रू को टाइट करेंगे। ये देखिए इसके अंदर तेल वगैरह पूरा भर के रख देंगे। तेल और ग्रीस हल्की से ले ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि अगर सूखी ग्रीस इसमें डालेंगे तो वो क्या सूख के जाम हो सकती है। तो उसमें ऑयल रहेगा तो वो सूखने के चांसेस बहुत कम होता है। देखिए अब मैंने इसको ढीला किया, हल्के हाथ से इसको कसा, या पेचकस से भी हम धीरे धीरे कस सकते हैं। इसको कस दिया और थोड़ा सा ढीला कर दिया। अब ये देखो, ये मूवमेंट होनी चाहिए इसके अंदर, ये मूवमेंट लेफ़्ट राइट वाली, ये 360 की जो मूवमेंट है वो उसमें होनी चाहिए। अब मैंने इसको यहाँ पर कर रहे छोड़ दिया। अब इसको क्या करें, हम इसमें लगा देते हैं और इसको यहाँ से कस देते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आप देख पा रहे हैं मैंने इसको कस दिया है। मैं कोई भी काम होता है लाइव प्रूफ करके दिखाता हूँ, तो जिससे आपको यकीन हो जाए कि आपकी पूरी संतुष्टि के लिए कि हाँ कि मेरी मशीन अब ठीक हो चुकी है। अब देखिए दोस्तों, इसको हमने कस दिया है। अब देखिए जो हमारी प्ले थी इसके अंदर, वो प्ले जो इसके अंदर प्ले थी, देखिएगा ना की बराबर रहेगी। अब चला के दिखा देते हैं इसको आपको। तो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, पूरी प्ले गायब हो चुकी है। इसकी जो आवाज़ थी कट कट करके, इसके अंदर जो तेल है वो आप ओरिजिनल दीजिएगा। आपको मैं बताना चाहूँगा कि इसके अंदर तेल देना बहुत ज़रूरी है। इस तरह की कुप्पी होती है, इसमें तो तेल नहीं है, लेकिन ये इसमें तेल देना है। और आपके जो ये बैरिंग है इसके अंदर तेल लेना है। साइड में जो मूवमेंट कर रहा है पार्ट्स, इधर मूवमेंट कर रहा है जो पार्ट्स, और इसके अंदर देना है। जितना भी ये पार्ट्स है जो मूवमेंट करता है, अगर आप उसमें तेल लेके रखेंगे तो पैर बिल्कुल सही रहेगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
बिल्कुल देखिए, इसमें तो बिल्कुल फ्री कर दिया है पैर को। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जब आप मेरे वीडियो को देखते हैं, अगर लास्ट में आपको वीडियो पसंद आता है तो कमेंट तो करते ही हैं, लेकिन मुझे पता चल जाता है कि आपने लाइक नहीं किया, क्योंकि जैसे आप कमेंट करते हो तो उसमें लाइक का बटन हाईलाइट होता है। तो उम्मीद रखता हूँ दोस्तों आगे से जब भी वीडियो देखेंगे तो आपको पसंद आता है तो आप लाइक करिएगा और कमेंट ज़रूर करके बताइएगा ताकि अगला वीडियो में किसके ऊपर बनाऊँ। धन्यवाद।